visible, yes. चलिए बेटा, टुडे वी विल डू द एक्टिविटी ऑफ चैप्टर 3 नॉर्दर्न माउंटेन्स. यू ऑल विल क्लोज योर बुक एंड लेट्स वी स्टार्ट विद आवर फर्स्ट क्वेश्चन. हम लोग चैट बॉक्स के थ्रू आंसर जो है वो सेंड करेंगे, ठीक है. चलिए, सो फर्स्ट क्वेश्चन, नेम थ्री रेंजेस ऑफ नॉर्दर्न माउंटेन्स. आपने तीनों रेंजेस एक साथ लिख के भेजनी है एंड ऑल्सो आपने क्या करना है, यू विल स्पेलिंग्स भी चेक करनी है. वेरी गुड, आंसर तो बहुत स्पीड से लिख रहे हैं, शाबाश, वेरी गुड, ओके. Very good. Very good, beta. Be very honest while giving the answer. जितना आपको आता है better है उतना answer दो. अगर नहीं आता don't ask. आपके साथ चाहे मामा बैठे हैं, चाहे एल्डर ब्रदर सिस्टर बैठे हैं, आपने जो है अपनी ऑनेस्टी से जो है आंसर सेंड कर लिया. इज इट क्लियर? यस. सो वेरी गुड, ऑलमोस्ट सभी स्टूडेंट्स ने जो है वो मुझे आंसर सेंड कर दिया है. बट मेनी ऑफ यू आर स्टिल नॉट पार्टिसिपेटिंग. शाबाश. Yes, so answers are Karakoram range, Himalayan range and Purvanchal range. ठीक है, अब आप में से कई स्टूडेंट हैं जिनके स्पेलिंग्स रॉन्ग थे, ठीक है, तो आपने क्या करना है, आपने अब अपने स्पेलिंग्स जो है वो चेक करने हैं कि मैम ने हमें जो है हमारे स्पेलिंग जैसे जयंती का अब आपने जो लिखा है दैट इज नॉट करेक्ट. ठीक, चलिए, जिनके आंसर बिल्कुल सही है वेरी गुड, और जिनके आंसर थोड़े बहुत गलत हैं, ठीक है. चलिए नेक्स्ट, यस, इन विच रेंज माउंट गॉडविन ऑस्टिन इज लोकेटेड. Range Mount Godwin Austin is located. Are you up? Send the answer. Okay, Mridul is saying answer. Response, I will check. Okay, hurry up, very good. You are very fast in giving the answers, so I'm not able to read the name. Very good. Excellent. Good. Yes, in which range Mount Godwin, Austin is located? You have to learn this range only for these things कि यहाँ पर जो है वो Mount Godwin Austin है जो हमारी world की, now I'm changing the question, world की कौन से number का mountain है ये. Mount Godwin Austin is Bradul Mayank Hariyap Mankaran. Yes, they have sent the answer. Very fast. Shabash, Rakshit, Sabrina. I'm not able to. Dilshan, Manveer, Tanjian, Tanjot. Okay. Very good. So, very good. Yes, beta. Now, again, I'm changing the answer. What is the other name of Mount Godwin Austin? What is the other name of Mount
Yes, again Mridul, Ian, Mayank, Rakshit, Kashvi, Tanishka, Manvi, Rimank. Very good. Speedometers, Tanav, Dilshan, Sukman, Mansirat, Raghav, Niti, Sabrina, Jyantika. Both fast up answer, Likri. I'm not able to read all the names. Very good. You all know the answers. Yes. Very good. So, Mount Godwin Austin is located in Karakoram range. It is also known with the name K2, and this is the second highest mountain peak in the world. Chaliye, got it? Let's move to our next question. Dash is the highest mountain peak of the world, and it is located in Dash range. Okay, again, Mridul, Ravdeep, Vivek, Dipansha. Okay, Manvi, now names are running and I'm not able to read the names. Okay, very good, very good. Yes. Yes. Many of you are writing that it is in Himalayan range. But Himalayan range is again divided into three range, na? So Himalayan range ki kaun si range mein ye hai? Kaun si? Yes. Now. Yes. Very good. Okay. Very good. That means aapne chapter padha hai. Ya to aapne padha hai. Ya mamma ne padha hai. है ना, कितने स्टूडेंट हैं जिनके मम्मा ने चैप्टर पढ़ा है? हाँ, चलिए, वेरी गुड. माउंट एवरेस्ट इज द हाईएस्ट माउंटेन पीक ऑफ द वर्ल्ड एंड इट इज लोकेटेड इन हिमाद्री रेंज. बहुत सारे जो माउंटेनियर्स हैं वो इस रेंज को जो है वो इस रेंज पे सॉरी माउंट एवरेस्ट पे जो है उन्होंने उस पर चढ़कर जो है वहां पर अपना नाम जो है कमाया है बहुत ज्यादा. सो क्योंकि ये जो माउंट एवरेस्ट है ये बहुत सबसे हाईएस्ट है और यहाँ पर जो है इस पर चढ़ना और यहाँ तक ये जो इसकी पीक पे पहुंचना इसके टॉप पे पहुंचना इज वेरी डिफिकल्ट. ठीक है, बट बहुत सारे लोग हैं जो बहुत डेयरिंग होते हैं एंड दे ट्राइड एंड दे वन. वो जीते भी हैं और ट्राई भी किए. चलिए, लेट्स वी मूव टू आवर नेक्स्ट. Define parallel. Define parallel. Now answers are not coming to me. That means very difficult. You haven't learned the key terms, hai na? But aapko beta key terms will also come in exam. Okay. So Mridul, Jayantika, Mankaran, okay, Shivansh, Soni. This time the answers are very slow. Just stage. Dipansha, Tanav, Niti, Anand, Ravdeep, and half of you have seen it from the book. Clearly, I can understand ki aap mein se kitne student hai jinhone book mein se dekha hai abhi abhi. Pata lag jata hai ma'am ko, hai na? Chaliye. Yes, parallel kya hota hai beta? Ki jo साथ साथ चल रहे हैं लेकिन आपस में मिलते नहीं हैं. जैसे मैंने आपको उस दिन भी एग्जाम्पल दी थी, रेलवे ट्रैक होते हैं. ट्रैक देखे आपने? देखे कभी रेलवे ट्रैक? जो ट्रैक्स होते हैं वो साथ साथ चलते हैं, है ना, जिसमें ट्रेन चलती है, लेकिन वो मिलते हैं, कहीं जुड़ते हैं वो. ठीक है, सो वो साथ साथ चलते हैं बट दे डोंट मीट. क्लियर है? सो दिस इज द पैरेलल. ओके, चलिए, डिफाइन फुट हिल. डिफाइन फुट हिल.
फुट हिल, फुट आपको पता ना क्या आते हैं, और हिल मीन्स पहाड़ियां, सो फुट हिल. Nobody is able to give the answer. Nobody. What is foothill? No. Okay. Now you have given the answer. Low hill at the base of mountain. At the base of mountain. मतलब mountain के base में, मतलब उसके जहां माउंटेन जो है वहां उसका बेस होता है, वहां पर जो एक छोटी सी हिल है उसको बोलते हैं फुट हिल, उसको बोलते हैं फुट हिल. नेक्स्ट, दिस इज वेरी इजी. विच स्टेट इज नॉट अ पार्ट ऑफ नॉर्दर्न माउंटेन? विच स्टेट इज नॉट अ पार्ट ऑफ नॉर्दर्न माउंटेन? Okay, very easy. It is, the options I have given, Punjab, Assam, and Uttarakhand. Okay, very easy, very easy. And everyone is able to give the answer. Very good. Okay, yes. Punjab is not a part of Northern Mountain. Very good. Yes, पंजाब में कोई माउंटेन है? पंजाब में माउंटेन है क्या? पंजाब में माउंटेन है? नो, पंजाब में माउंटेन नहीं है. ठीक है, इसलिए पंजाब जो है वो नॉर्दर्न माउंटेन का पार्ट नहीं है. चलिए, लेट्स वी मूव टू आवर नेक्स्ट क्वेश्चन. डैश इज द स्मॉलेस्ट माउंटेन रेंज इन द वर्ल्ड. Dash is the smallest mountain range in the world. I am saying about a range. Ek hota hai mountain, ek hoti hai mountain range. World mein okay, let me give you a hint. It is not located in India. It is not located in India. This range is located in California. California, USA. Vinay, Mridul have given the correct answer. Vinay, you also have given the correct answer, but spellings are wrong. Like spellings are wrong. Mankaran, again your spellings are wrong. Mayank, what you have written? Beta, duniya ki sabse choti mountain range hai California, America mein, aur iska naam hai Sutter Buttes. Sutter Buttes. The pronunciation is Sutter Buttes. Is it clear? So, सबसे छोटी माउंटेन रेंज इज सटर ब्यूट्स. चलिए नेक्स्ट, दिस क्वेश्चन जो आपको मैंने अभी पूछा था, दैट इज इन योर पेज नंबर 19, बियॉन्ड बॉर्डर्स. आपने अपने चैप्टर में कोई भी, चाहे वो छोटा सा वैल्यू कॉर्नर है, चाहे वो बियॉन्ड बॉर्डर है, आपने सभी कुछ लर्न करना है. Now this is very easy question. Garo, Khasi, Jayantia, Patkai, Lushai are dash. Which are located in dash range? So first one is Garo, Khasi, Jayantia, Patkai, Lushai are dash. Jayantia is something related, matlab like Jayantika. क्या जयंतिका? योर नेम इज लाइक जयंतिया. यू ऑल आर गिविंग मी द रेंज, बट यू आर नॉट गिविंग मी द दैट व्हाट आर दीज. यस, नाउ दीपांशा हैव गिवन द करेक्ट आंसर. ओके, यस, वेरी गुड.
जी हाँ, कारो, खांसी, जयंतिया, पटकई और लुशाई, ये आपकी क्या है, हिल्स हैं, पहाड़ियां हैं, जो कौन सी रेंज में है, पूर्वांचल रेंज में है। ठीक है, सो गारो, खासी, जयंतिया, ये इनके नाम ऐसे क्यों हैं, क्योंकि वहां की लोकल लैंग्वेज के अकॉर्डिंग जो है ये नाम रखे गए हैं। इज इट क्लियर? चलिए नेक्स्ट, विच स्टेट इज नॉट अ पार्ट ऑफ सेवन सिस्टर्स? सेवन सिस्टर्स हमें पता है, सेवन स्टेट्स नॉर्थ ईस्ट की, ठीक है, क्योंकि उनकी जो लोकेशन है वो मतलब कि इस तरह से है, बिल्कुल इंडिया से जो है बीच में हमारी एक बांग्लादेश, हमारी नहीं, एक बांग्लादेश कंट्री आती है, जिसकी वजह से कि ये जो हमारी नॉर्थ ईस्ट की स्टेट है ये अलग सी नजर आती है। सो इनको हमने सेवन सिस्टर नाम दे दिया है, लेकिन इनमें से एक स्टेट है जो नॉर्थ ईस्ट का पार्ट नहीं है, वो कौन सी है? ओके, कई स्टूडेंट है जो बिल्कुल मिक्स आंसर दे रहे हैं। ओके, चलिए, द करेक्ट आंसर इज सिक्किम। द करेक्ट आंसर इज सिक्किम। जो सिक्किम है वो मिजोरम और वो सेवन सिस्टर्स का पार्ट नहीं है, जबकि अच्छा अब जल्दी से मुझे लिख के बताइए कौन कौन सी स्टेट्स हैं जो सेवन सिस्टर्स में। अब इसमें मैं देखती हूँ कौन सा स्टूडेंट है जो फर्स्ट आता है सभी स्टेट्स लिखने में, जल्दी से कौन सा स्टूडेंट है जो सभी स्टेट्स लिखता है नॉर्थ ईस्ट, देखिए जरा कौन कौन सी स्टेट्स है नॉर्थ ईस्ट, अरे राइट डाउन। आई हैव चेंज द क्वेश्चन बेटा, कौन सी स्टेट्स हैं जो जो सेवन सिस्टर्स का पार्ट हैं? ओके, रवदीप हैव रिटर्न। ओके, रवदीप ने काफी स्टेट्स जो है वो लिख दी, तो विनर इज रवदीप हियर। ओके, ध्रुव ने भी दे दिए, बट ओके, ध्रुव का भी ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट में आते हैं, वेरी गुड, चूज द करेक्ट ऑप्शन। अब यहाँ पे आपने क्या करना है, आपने मुझे एक एक करके आंसर नहीं देना, आपने मुझे फोर पार्ट्स के आंसर एक साथ देने हैं। फर्स्ट इज माउंटेन्स एंड द कलर्स आर देयर येलो, ग्रीन एंड ब्राउन, यू हैव टू सिलेक्ट द करेक्ट कलर फॉर माउंटेन्स। सेकेंड इज लद्दाख, श्रीनगर, लेह एंड शिमला, यू हैव टू से विच इज द कैपिटल ऑफ लद्दाख। नंबर थ्री गंगोत्री, विच रिवर बिलोंग्स टू गंगोत्री, ओली, उत्तराखंड, सिक्किम, असम, सो यू हैव टू टेल द ओली इज द सिटी ऑफ विच स्टेट। नो, आई विल नॉट एक्सेप्ट द सिंगल आंसर, ऑल द फोर आंसर्स यू हैव टू सेंड मी। ओके, तो आंसर आने शुरू हो गए, दीपांशा, वंशिका, विनय, काश्वी, तरनजोत, तनिष्का, सुजैन, सिद्दीकी, ओके, तनव, रक्षित, वेरी गुड, तनव ये स्पेलिंग गलत है बेटा, सिमरप्रीत, जसदेज, वेरी फास्ट, अब मैं इतनी जल्दी नेम रीड नहीं कर पाऊंगी। ओके गुड, वेरी गुड, वेरी गुड, यस, सो लेट वी मैच आवर आंसर विद इट। फर्स्ट इज माउंटेन एंड द कलर ऑफ माउंटेन इज ब्राउन। सेकेंड इज लद्दाख and the capital of Ladakh is Leh. Third is Gangotri, so name mein hi answer hai,
Ganga River belongs to Gangotri Glacier. Fourth is Oli. और Oli जो है वो है उत्तराखंड की सिटी. अब आप देखिए कितनों का आंसर करेक्ट है. सो आई कॉन्ग्रेचुलेट यू ऑल जिनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है और जिनके थोड़े बहुत गलत हैं, एटलीस्ट आपने ट्राई किया. चलिए बेटा, सो अभी एक्टिविटी इतनी है. नाउ मनाली इज द हिल स्टेशन इन द डैश रेंज. Yes. Very good. Manali is a hill station in the Himachal range. Hai na? Chaliye. Next is the lower Himalayas are also known as the Dash. The lower Himalayas are also known as the Dash. Yes, very good. Shivalik. Shabash. Shivalik is the correct answer. The last one is the Purvanchal range lies in the Dash part of India. Not northern, beta. The Purvanchal range, yes, the answer is not northern. There is big difference between northern and northeastern. So the correct answer is northeastern. Blanks ho gayi? Blanks ho gayi humari? Show me thumbs up if you have done. Garima, aapki reh gayi hai mujhe lag raha hai na? Aapka reh gaya na? चलिए नेक्स्ट. ओके, कॉलम्स हैं, मैच कॉलम्स. और आपको पता है कि कौन से कलर किसके साथ मैच होते हैं, है ना? तो जल्दी से कर लो, जल्दी से मैचिंग कर लो, अपने आप कीजिए मैचिंग. माउंटेन्स में कौन सा कलर है? ब्राउन. वेरी गुड. माउंटेन में ब्राउन. प्लेन्स, हम लोग प्लेन्स में रहते हैं, हम लोग माउंटेन्स में नहीं रहते. अगर हम पंजाब में रह रहे हैं तो हम प्लेन्स में रहते हैं, जिसको हम आगे जाकर डिस्कस करेंगे. सो प्लेन्स का कलर कौन सा होता है? यस, ग्रीन. थर्ड वन इज डेजर्ट. डेजर्ट, सो डेजर्ट का कलर कौन सा है? Yes, yellow. Yes, yellow is the color of desert. Next is plateau. ये सभी हमने आगे physical features सभी learn करने हैं, ठीक है? सभी हमने read करने. Plateau and the color of plateau is light brown. Very attentive. When we are talking about mountain, they are dark brown. And when we are talking about plateau, they are light brown. Now, the last one is coastal plain. Coastal plain. Coastal plain. Yes, dark green. Plains ka green or coastal plain ka dark green. Okay, ho gaya sabhi ka? हो गया सभी का? चलिए, आई एम आपको सीक्वेंस बोल रही हूं मैं. थ्री मैच करो. थ्री, वन, टू, फाइव, फोर. क्लियर है? चलिए अब ट्रू फॉल्स में आ जाएंगे. ट्रू फॉल्स में माउंट एवरेस्ट इज द हाईएस्ट माउंटेन पीक इन द ग्रेटर हिमालयस. यस, ट्रू. यस, वेरी गुड. This is true. आपने true false में या तो true true पूरा लिखना है या tick cross use करने हैं, ठीक है? अगर T और F लिखोगे that will be confusing. आपने TF use नहीं करना,
या तो उसको टिक और क्रॉस लगाना है या पूरा TRUEFALSE इस तरह से लिखना है. इज इट क्लियर? चलिए नेक्स्ट इज द नॉर्दर्न माउंटेन्स आर ए सोर्स ऑफ मैनी रिवर्स. द नॉर्दर्न माउंटेन्स आर सोर्स ऑफ मैनी रिवर्स. नॉर्दर्न माउंटेन में बर्फ गिरती है और जो वो बर्फ है वो गर्मियों में मेल्ट होती है और मेल्ट होने से हमारी रिवर्स को पानी मिलता है. सो आंसर इज TRUE ट्रू. नेक्स्ट इज औली इज अ फेमस टूरिस्ट प्लेस ऑफ जम्मू एंड कश्मीर. अभी हम करके हटे हैं इसको. Yes, Oli is a famous tourist place of Jammu and Kashmir. Is it true or false? This is false. अब जल्दी से जरा मुझे लिख के बताना कि Oli कौन सी स्टेट में है. Yes, मृदुल ने पहले. मृदुल आपको पता था मैम ने ये क्वेश्चन पूछना है. Yes, रवदीप ने भी लिखा. Yes, बेटा वेरी गुड. उत्तराखंड. ठीक है, सो जम्मू कश्मीर वाला क्या आएगा? रॉन्ग. उसके बाद है गंगटोक इज द कैपिटल ऑफ सिक्किम. गंगटोक इज द कैपिटल ऑफ सिक्किम. ट्रू. एंड द लास्ट वन इज द स्लोप्स ऑफ द शिवालिक रेंज आर कवर्ड विथ थिक फॉरेस्ट. जो शिवालिक रेंज है वहां पर बहुत घने जंगल हैं. ये ट्रू है क्योंकि वहां सच में बहुत ज्यादा थिक फॉरेस्ट है और बहुत ज्यादा वाइल्ड एनिमल्स भी. सो एवरीबडी हैव डन. अटेंडेंस सबकी हो गई है. अब हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो गया बेटा. ठीक है, अब मुझे जरा लेट मी आस्क यू. टाइम भी थोड़ा रह गया हमारे पास. I want to ask one two students. Felon, unmute करो खुद को बेटा. Felon, unmute करो. मैं ग्रुप ग्रेजुएट हूँ. Felon. हाँ जी मैम. Yes मैम. हाँ जी बेटा. Good afternoon. Good afternoon. If you want to ask some question, you can. Otherwise, we have done with our activity.